Hello, my dear friend. Return to welcome my YouTube channel, डॉक्टर राजेश BSMP में। हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे न्यू टॉपिक के बारे में, एक न्यू सब्जेक्ट के बारे में, न्यू डिजीज के बारे में, जो खास तौर से लाया आप लोग के लिए जानकारी के लिए। उस टॉपिक का नाम है अस्थमा, टू इंग्लिश अस्थमा, टू हिंदी दमा हफ्नी। जी दोस्तों, हफ्नी दमा क्या होता है? जो लोगों को हो जाती है वो उससे क्या असर होता है लोगों के ऊपर, और ये होते क्यों है, क्या लक्षण है इसका होने का? दोस्तों, दमा हफ्नी दमा एक दौरा होता है जो बड़ा तेजी से होता है। ऐसी हालत में अगर किसी पेशेंट को हो जाए तो उसे तुरंत डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए, क्योंकि इसको होने के बाद उसकी जो होती है श्वास की नली जो होती है, श्वास लेने की जो प्रक्रिया होती है, उसकी धड़कन जो हार्ट बीट होती है उसकी वो बढ़ जाती है दोस्तों। और वो बढ़ जाने की वजह से वो सही से सांस नहीं ले सकता। जी, और उसका दम घुटने लगता है। इसलिए उसे तुरंत डॉक्टर के पास ले जाए, ये उसका लक्षण होता है दोस्तों। किसी मरीज को अगर दम घुटने लगे, श्वास लेने में दिक्कत हो, सर्दी कफ वगैरह हो, तो ये सब दोस्त एक निमोनिया ही बोल सकते हैं आप। निमोनिया लेके भी शुरुआत होती है इसकी। कई लोग को निमोनिया बच्चे में स्टार्टिंग होती है, 5 साल 6 साल की उम्र में ठीक हो जाती है। कई लोग को 10 साल तक रहती है, और कई लोग को उम्र भर रहती है। जिस लोग को निमोनिया रहती है वो लोग को दमा हफ्नी कफ वेरिएंट ये आम बात है दोस्त। कफ जो दमा होती है, सांस ना ले पाना, बॉडी में ऑक्सीजन का इंटर ना होना, इसका कारण है दोस्त। उस मरीज को कफ जमा हो जाती है चेस्ट में और गर्दन में, और कफ जमा होने की वजह से वो सांस लेने में दिक्कत होती है उनको। इसीलिए वो जोर जोर से हाँफने लगता है। अब देखिए होंगे उसको, कितने लोग उसको इनहेलर का यूज करते हैं, भाप लगाते हैं, वगैरह वगैरह कई तरह से लोग ट्रीट करते हैं। तो ये लक्षण है सर दोस्तों दमा का। हम बात करते हैं इसके प्राथमिक उपचार के बारे में। नंबर 1, अगर किसी पेशेंट को, किसी रोगी को, किसी आदमी को अगर आपको लगे कि जोर जोर सांस ले रहा हो, दोस्तों आप एक बात और नोट कर लें यहाँ पे कि किसी पेशेंट को अगर आप देखें या कहीं मिले जो जो से सांस ले रहा हो, तो ऐसा नहीं कि उसे दमा ही है, अस्थमा ही है, और भी कई कारण से भी ऐसे हो सकते हैं। थोड़ा जान लें कि किस कारण से ऐसा हो रहा है, उसके बाद अगर ट्रीट करें तो बेटर रहेगा। तो पहला नंबर, तुरंत रोगी को आराम से पीठ के बल लेटा दें। तुरंत रोगी को पीठ के बल लेटा या सीधा बिठा दें। दूसरा दोस्त, रोगी का कपड़ा जो है, कपड़े का बटन ढीला करें और उसे ठंडी जगह पर लेकर बिठाएं, खुले स्थान में बिठाएं, यहाँ से पूरा उससे क्लियर हवा वो ले सके। अगर क्लियर हवा लेगा, जो सांस लेगा क्लियर हवा को इंटर करेगा, तो जाहिर सी बात है उसको हवा मिलेगी क्लियर, और वो धीरे धीरे आराम हो जाएगी।
जी। तीसरा दोस्तों, मरीज को पानी गर्म पिलाएं। मरीज को धूलकण, धुआं, गर्दा, गंदगी से दूर रखें, क्योंकि अगर धूल उड़ेंगे, धूल के कण इंटर होंगे उसके अंदर नाक या मुंह से, तो उनको भी ये समस्या हो सकती है दोस्तों। इसीलिए उनको धूल कण से एकदम दूर रखें कि वो धूल कण के आगे ना आड़े ना आए और उनको दिक्कत ना हो। ये सब की ध्यान रखनी है दोस्तों। चौथा दोस्तों, मरीज को कभी भी फ्रिज का पानी ना पिलाएं। जिस पेशेंट को अस्थमा हो, दमा उफनी होता हो, फ्रिज का ठंडा पानी ना पीने दें। कोशिश करें कि उनको पानी बॉयल करके भी दिया जाए 12 महीना। खाने में भी परहेज पूरी तरीके से दोस्त करने पड़ेंगे। ठंडा चावल वगैरह ना खाने दें। तेल से तला हुआ सामान, पकवान ना दें जो कि मार्केट में मिलती है, क्योंकि वो देने से भी उनको नुकसान का सामना वो कर सकते हैं। अस्थमा वाले मरीज को कहीं भी किसी भी हालत में कभी भी उसको हो सकते हैं। उस कारण से उसके बॉडी वीकनेस, थकान हो जाता है और कहीं पर भी वो बैठ जाते हैं। दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं, साउथ क्लोरिंडा कॉलेज ऑफ मेडिसिन यूनिवर्सिटी, साउथ क्लोरिंडा कॉलेज ऑफ मेडिसिन यूनिवर्सिटी में एलर्जी इम्यूनोलॉजी विभाग के डायरेक्टर डॉक्टर रिचर्ड लॉकी ये बताया है कि अगर किसी दमा वाले व्यक्ति को हंसी आती हो अचानक से, या खांसता हो कोल्ड वगैरह पीने के बाद, या कुछ ऐसी वस्तुएं खा ले जिससे तेल वगैरह में पकावन हो और अचानक से खांसी होने लगे, धूल गर्दा पड़ जाए और उसे भी वो खांसने लगे, तो उस स्थिति में उसको कफ वेरिएंट होता है दोस्त। और कफ वेरिएंट होने के बाद फिर सांस लेने में दिक्कत आती है, तो ध्यान रखें। अब हम बात करते हैं इसका नॉर्मल सा मेडिकल ट्रीट के बारे में। जो नॉर्मल सी होती है थोड़ी बहुत वो मैं बता देता हूँ, पूरी बताने की अनुमति नहीं है, क्योंकि आप सुन के उसको ट्रीटमेंट नहीं कर सकते हैं। आप प्राथमिक उपचार भला पूरा तरीका से कर सकते हैं, रख रखाव देख रेख कर सकते हैं दोस्त, लेकिन आप डॉक्टर की तरह पूरी ट्रीट आप नहीं कर सकते हैं बिना मरीज का कंडीशन देखे हुए, क्योंकि ट्रीट करने के लिए बहुत सी सर्विसेज की ज़रूरत पड़ेंगे, बहुत सी मशीनें की ज़रूरत पड़ेंगे, बहुत सी औजार आते हैं मेडिकल ट्रीट में, वो देखने पड़ेंगे। वैसे नहीं होगा। नॉर्मल समझ मैं बता देता हूँ आपको। जैसे दमा रोधी के लिए जो आते हैं सेल्बुटामोल, टैबलेट भी, सिरप भी आप दे सकते हैं। दूसरा थियोफाइलिन टैबलेट्स, ये भी दे सकते हैं। बैटनासोल वगैरह टैबलेट भी दे सकते हैं। अजमेफ्लेक्स सिरप आप दे सकते हैं, वगैरह वगैरह और सब बहुत सारे टैबलेट्स हैं, टैबलेट मेडिसिन से जो आप दे सकते हैं। लेकिन आप इतना जानिए, प्राथमिक उपचार को ज़्यादा जानिए और उस पर ज़्यादा फोकस कीजिए। जी दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग जान चुके होंगे और सीखने का प्रयास करेंगे, जानने का प्रयास करेंगे कि प्राथमिक उपचार क्या होते हैं और क्यों होते हैं। इसको ज़रूर गौर करें, क्योंकि ये कंडीशन कभी भी किसी के साथ हो सकते हैं और आपके आस पड़ोस में भी होंगे। आप देखें, उसको समझने का प्रयास करें
और ज़्यादा से ज़्यादा अपने खुद से ही प्रयास करें, खुद के घर के लिए, क्योंकि जानकारी सेल्फ से होना बहुत अच्छी होती है। अगर आप ही के किसी के रिलेशन में ऐसा हो जाए तब उसे खुद से ट्रीट कर सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर के पास ले जाने से पहले सबसे पहले आपको खुद से ट्रीट करना पड़ता है। थोड़ी सी नॉर्मल होने के बाद डॉक्टर के पास, अगर मान लेते कहीं देहात में हो या बड़ा ऐसी जगह पे हो जहाँ डॉक्टर का आवागमन काफ़ी लंबे टाइम से नहीं है और काफ़ी दूरी में हो आप, मतलब सिटी से काफ़ी अंदर, उस कंडीशन में पहले आपको प्राथमिक उपचार का ही ध्यान देना पड़ेगा। और नॉर्मल सा मेडिसिन जो मैंने बताया वो कर सकते हैं आप, उसके बाद डॉक्टर पर जाके मिल सकते हैं। तो दोस्त, आई होप, मुझे उम्मीद है कि आप लोग वीडियो को पूरा देखेंगे, समझेंगे, सुनेंगे और इसको सीखने का प्रयास करेंगे। तब तक फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।